मु आसिक बर्तमान पहुँची जाइए फुलीझरन वाटरफॉल पाखे। तो मो पछपटे रही गेट। तो ये आम आसचु वर्षा भी बहुत चलती झिपिझिपि आवा भितर को बुलाया। तो यहाँ भवानीपाटना ठू रही 20 किलोमीटर दूर रे। सेठू जो कलापाड़ जंगल आसिले यहाँ से जंगल कलापाड़ जंगल जीवा रास्ता रे ही पड़ो ए वाटरफॉलटा। तो केमती कौन मु तो फास्ट टाइम जाऊँ देखिए केमती कौन वाटरफॉल। जोर वर्षा पड़ा आरंभ है। मु बर्तमान जो आम रेस्ट रूम अच्छी कराई जो टूरिस्ट से पशि बहुत जोर वर्षा आरंभ। तो केते जोर रे वर्षा होची आप माने देखि पारथबे। तो वर्षा चली झिप आउ कौन करिया वर्षा रे टिके बुल देखि पळेया या भितरे। वर्षा तो छाड़िया ना नहुनी। जय बाबा भोलेनाथ, जय शिव शंभु। तो आम फाइनाली आसिक झरना पाखे पहुँची गलु। सब शिउली पड़ी यहाँ हूँ झरना। तो आसतु ये केबे आसतु यहाँ कलापाड़ जंगल गला बेले रास्तार पड़ो यहाँ भल वाटरफॉल। आसतु ये बुलत बहुत मजा लगे बढ़िया लगे।